I am going to start chapter 4 rather than chapter 1st because first 3 chapters need more interaction, which will be quite tough in the online classes. So I have an idea regarding to explanation starting from chapter 4 because I already discussed with you in class 9 the reflection of light through the plane surfaces and through the curved surfaces. So this chapter is in consequence with chapter belongs to 9 where we discuss the reflection of light through the plane surfaces and curved surfaces. Okay, that's why I am starting chapter 4, not the chapter 1. So our first heading is refraction of light. Refraction of light. Refraction of light. You have an identity card to belongs to your school. You have another identity card to belongs to your country. As far as concern of light, if we are assuming the wave nature, light must have a characteristic that is known as wavelength. So what is refraction basically? It is the change of wavelength when light travel from one medium to other. Okay, consider a transverse wave like this. Okay, already in the chapter of sound we heard and we know about the longitudinal and transverse wave in class 9, 8 and 9 both. You know that the distance between the two crest or trough is known as wavelength. The distance between the two crest or trough is known as wavelength. Suppose that I have a light of wavelength lambda 1 in air. For simplicity, I am assuming in air. Now, this light is allowing to travel from air to water or glass. So what is going to be happen that it simply shrinked, and when the wave shrinked, what will be the change in the wave, its wavelength? This is the characteristic property of the wave which is going to be changed when light travel from one medium to other. This is the pure and strict definition according to greatest scientist Sir Isaac Newton of the refraction of light in medium 1 and medium 2. What is refraction? Refraction is the phenomena in which light changes its wavelength when it travels from one medium to other. So I'm going to write this definition here. What is refraction? Refraction is the phenomena. Refraction is the phenomena in which light changes its wavelength. Light changes its wavelength when it travel from one medium to another. This definition is not mentioned in the ISC class 10 curriculum book of Serena Jetley publishers, but this is the strict definition. So here you have to note one characteristic property. The characteristic of a wave is its wavelength. The characteristic, it is its identity card. The characteristic of a wave is its wavelength. So once a wave travel from one medium to other, what happened? क्या होता है? Wavelength change हो जाती है. Its wavelength.
तो वेवलेंथ का चेंज हो जाना ही रिफ्रैक्शन कहलाता है। लेकिन इसके लिए कंडीशन क्या है कि एक मीडियम से दूसरी मीडियम में वे प्रोपगेट करे। ओके, दिस इज द फर्स्ट डेफिनेशन विच आई एक्सप्लेन्ड फॉर द बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ यू। ओके, नाउ कम टू द बुकिश लैंग्वेज। इन योर बुक द फर्स्ट डेफिनेशन इज रिटन एज नोटेड डाउन वेरी क्लियरली, द चेंज इन द डायरेक्शन ऑफ द पाथ ऑफ लाइट व्हेन इट पासिस फ्रॉम वन ट्रांसपेरेंट मीडियम टू अदर ट्रांसपेरेंट मीडियम इज कॉल्ड रिफ्रैक्शन। द रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट इज एसेंशियल सरफेस फिनोमिना। आई थिंक दिस इज नॉट द करेक्ट डेफिनेशन बिकॉज रिफ्रैक्शन इज नॉट ऑलवेज द सरफेस फिनोमिना। सरफेस मीन्स दैट की सपोज दैट यू आर वॉचिंग आउटसाइड व्यू फ्रॉम योर ग्लास विंडो, वट विल हैपन, द एग्जैक्ट साइज ऑफ द इमेज विल बी नॉट क्लियर। वाई? बिकॉज द लाइट स्ट्राइकिंग टू योर आई एंड वेन इट रिफ्रैक्टेड फ्रॉम द ग्लास पैन ऑफ योर विंडो एंड स्ट्राइक ऑन द व्यूविंग ऑब्जेक्ट, इट विल रिफ्रैक्टेड। ओके, इन दिस सेंस दिस इज नॉट द सर्फेस फिनोमिना। लाइट क्रॉसेस द इंटायर विंडो पेन ऑफ ग्लास एंड इंटर इन टू द सॉरी स्ट्राइक टू द ऑब्जेक्ट, यानी ऑब्जेक्ट को मारती है। तो हम और अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन करेंगे। इसके लिए जो एक और डेफिनेशन है वो ये दी जा सकती है रिफ्रैक्शन की, कि व्हेन लाइट स्ट्रिक्शंस में वेव, व्हेन लाइट ट्रेवल फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर, इट्स डायरेक्शन चेंजेस, उसकी डायरेक्शन बदल जाती है, डायरेक्शन चेंजेस। या और आसान वर्ड्स में इसको लिख सकते हैं, द डेविएशन ऑफ रे ऑफ लाइट फ्रॉम इट्स पाथ, द डेविएशन ऑफ रे ऑफ लाइट फ्रॉम इट्स पाथ व्हेन इट ट्रेवल फ्रॉम व्हेन इट ट्रेवल फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर इज नोन एज रिफ्रैक्शन, उसे रिफ्रैक्शन कहते हैं, अपने रास्ते से हट जाना। अब बच्चों यहाँ रिफ्रैक्शन के कुछ डायग्राम्स हम देखेंगे पहले, क्योंकि बात प्लेन सरफेस की हो रही है तो इसे इंटरफेस का नाम दिया जाता है। इंटरफेस वो लाइन होगी जहां पर दो मीडियम एक दूसरे के टच में आएंगे, जैसे समुन्दर के किनारे रेत और पानी। तो जहां पे पानी खत्म हो रहा है और रेत स्टार्ट हो रही है, वो लाइन, वो बाउंड्री इंटरफेस कहलाएगी। चलिए इसको हम मीडियम वन कह दे रहे हैं और इसको हम मीडियम टू कह दे रहे हैं। ऐसे हम तीन चार फिगर यहाँ बनाएंगे मीडियम टू। ये एक दूसरा केस भी हम यहाँ पे कंसीडर करेंगे। ठीक, सरफेस के एक परपेंडिकुलर लाइन खींची जाएगी, इस लाइन को हम नॉर्मल कहते हैं, ये नॉर्मल लाइन है। अब एक रे हम यहाँ से लेते हैं, ये एक रे हम यहां भी लेंगे। देखो बेटा, इस पॉइंट के आगे चूंकि मीडियम बदल रहा है तो रास्ता तो लाइट का ये होना चाहिए, यहां भी लाइट का रास्ता ये होना चाहिए, लेकिन ये रास्ता नहीं। एक बार ऐसा करते हैं, इसको नॉर्मल की तरफ बेंड कराते हैं। तो ये नॉर्मल की तरफ बेंड कर गई। अगर रे नॉर्मल की तरफ बेंड करी गई तब इसे आप कहेंगे पहला मीडियम रेयरर है और दूसरा मीडियम डेंसर है। अगर ये नॉर्मल से दूर हट गई तो आप
पहले मीडियम को डेंसर कहेंगे और दूसरे मीडियम को रेयरर कहेंगे। ये डेंसर मीडियम हो गया और ये मीडियम टू रेयरर मीडियम हो गया। दिस विल बी नोन एज मीडियम टू द डेंसर मीडियम, ये सॉरी रेयरर मीडियम, तो ये रेयरर हो गया। तो हाउ विल यू आइडेंटिफाई, अगर रे नॉर्मल की तरफ बेंड कर गई तो आप कहोगे कि दूसरा मीडियम डेंसर है, और अगर रे नॉर्मल से अवे हट गई तो आपका मीडियम, आपका दूसरा मीडियम रेयरर हो जाएगा। ऑलवेज रिमेम्बर, रेयरिटी एंड डेंसिटी इज रिलेटिव फिनोमिना। इट मे बी पॉसिबल दैट कि वन अ मीडियम विच इज डेंसर विद रिस्पेक्ट टू अनदर मीडियम, इट मे बी रेयरर टू द अनदर मीडियम। एक मीडियम जरूरी नहीं है कि दूसरे मीडियम के रिलेटिव में अगर डेंसर है तो हर मीडियम के रिस्पेक्ट में डेंसर ही होगा। कुछ ऐसे भी मीडियम हो सकते हैं जिसके रिस्पेक्ट में वो रेयरर हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर हम एयर और वाटर का मीडियम लें तो एयर रेयरर होगी और वाटर डेंसर होगा। लेकिन अगर हम वाटर और ग्लास का मीडियम लें तो अब वही वाटर जो एयर के रिस्पेक्ट में डेंसर है, ग्लास के रिस्पेक्ट में रेयरर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ग्लास ज्यादा डेंसर है। अब अगर ग्लास और डायमंड का ले लें तो आप डायमंड जानते हो, डायमंड एक हार्ड नॉन मेटल है ना, जिसका मेल्टिंग पॉइंट 3000 से लेकर 6000 डिग्री सेंटीग्रेड सेल्सियस तक हो सकता है, सॉरी, है ना। तो इस तरीके से ये डिसाइड किया जाएगा प्योरली इस बात से कि किसके रिस्पेक्ट में लिया जा रहा है और कौन सा मीडियम लिया जा रहा है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। इसका फार्मूला भी हम आगे आपको बता देंगे। एक तीसरा केस भी हम यहाँ पे बताना चाहेंगे, मेंशन करना चाहेंगे। एक तीसरा केस आप इंटरफेस ये आपने लिखा, अगर मान लीजिए आपकी कोई रे ऐसे आती है अलोंग द नॉर्मल। अब ये नॉर्मल सिर्फ यही नहीं हो सकता, वो कहीं भी हो सकता है। बस एक कंडीशन है कि वो इंटरफेस के परपेंडिकुलर होना चाहिए, यानी रे जहां स्ट्राइक कर रही है उस पॉइंट पर 90 डिग्री का एंगल बनाता हुआ होना चाहिए, ये नॉर्मल है। तो इसे नॉर्मल इंसिडेंस कहेंगे। इसमें आप देख सकते हो 90 डिग्री का एंगल, और यही वो केस है जिसमें रे अनडिविएटेड जाती है, रे अनडिविएटेड जा रही है इस केस के अंदर। अब यहां पर जो ये है इसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस कहेंगे, ये आर है, इसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, और इसे डेल्टा, इसे एंगल ऑफ डेविएशन कहेंगे। इसी तरीके से यहां भी इसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस, इसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, और इसे हम एंगल ऑफ डेविएशन कहेंगे। बच्चों आगे मैं सब चीज मेंशन कर देता हूं। इसे आप आई डॉट आर डॉट कर दीजिए इंसिडेंट रे, इसे आप आर डॉट कर दीजिए ये रिफ्रैक्टेड रे, ये हो गया आपका नॉर्मल। इसी तरीके से आप इस फिगर में भी लिख लेंगे आई डॉट आर डॉट, इसे आप नॉर्मल कह देंगे और इसे आप आर डॉट कह देंगे। चलो सब कुछ मेंशन कर देता हूं। आई डॉट आर डॉट का मतलब इंसिडेंट रे, ये आपकी इंसिडेंट रे हो गई। आर डॉट का मतलब ये आपकी रिफ्रैक्टेड रे हो गई, ठीक, ये आपकी रिफ्रैक्टेड रे हो गई। ये इंसिडेंट रे, ये रिफ्रैक्टेड रे, ये आई क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस है, एंगल ऑफ इंसिडेंस। ये आर क्या है, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। और ये आपका डेल्टा क्या है, डेल्टा आपका एंगल ऑफ डेविएशन है, एंगल ऑफ डेविएशन। अगर आप लोगों को यहाँ क्लियरिटी नहीं मिलेगी तो मैं इसको ग्रुप में आगे पोस्ट भी कर दूंगा। फिलहाल मैं एक बार फिर से आपके सामने ये पूरा मूवमेंट कर देता हूँ ताकि आप लोगों को पूरा समझ में आ जाए और आप इसे पॉज बटन करके नोट कर सकते हैं। वैसे भी मैं इसे अभी पोस्ट भी कर दूंगा आपके लिए, तो आप इसे पूरा नोट करेंगे एक एक चीज यहाँ पर जो भी लिखी गई है, ठीक है बेटा। तो ये था रिफ्रैक्शन के दो एस्पेक्ट हमने आपको समझाए। एक में आपने देखा कि वेवलेंथ का चेंज होना ही रिफ्रैक्शन है, ठीक है। तो ये तीन केसेस आपको याद रखने हैं। एक, अगर मीडियम रेयरर से डेंसर में जाएगी तो नॉर्मल की तरफ बेंड करेगी। दूसरा, अगर डेंसर से रेयरर में जाएगी तो नॉर्मल से दूर हटेगी, और अगर नॉर्मल इंसिडेंस हुआ तो रे अनडेविएटेड रहेगी। ये अनडेविएशन है, अनडेविएटेड,
अनडेविएटेड रह जाएगी, ये रे क्या जाएगी अनडेविएटेड जाएगी, ये नॉर्मल इंसिडेंस है, ठीक, नॉर्मल इंसिडेंस, नॉर्मल इंसिडेंस पर नॉर्मल इमरजेंस होता है, ये याद रखेंगे, नॉर्मल इंसिडेंस हुआ यानी रे अलोंग द नॉर्मल स्ट्राइक कर रही है इसलिए ऐसा हुआ। अब फिजिक्स में कुछ भी होता है तो उसके लिए कोई लॉ गवर्न करता है, ऐसे हम कोई बात हवा में नहीं कहते। तो जब रिफ्रैक्शन की इतनी बड़ी बात कही गई तो ये 400 इयर्स आगे सर आइजैक न्यूटन ने ढूंढा था सबसे पहले, और उन्होंने इसके लिए प्रेशर मोमेंटम थ्योरी से पूरा प्रूफ दिया हुआ है। ये हवा में बात नहीं की जा रही, यहाँ जो भी कहा जा रहा है वो सब कुछ एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड है। तो एक क्वेश्चन आता है कभी कभी एग्जाम में, उसके बारे में भी हम डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन पहले हम इनके दो लॉज को डिस्कस करना चाहेंगे। यहाँ पर हम दो लॉज लिखने जा रहे हैं, लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन के दो लॉज, लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन, लॉ नंबर एक द इंसिडेंट रे नॉर्मल एंड रिफ्रैक्टेड रे ऑल लाई इन सेम प्लेन, रिफ्रैक्टेड रे ऑल लाई इन सेम प्लेन। अगर इसको तुम एक लाइन में समझना चाहो तो वो ये कि तीनों एक ही जगह से एक जगह पे मिलेंगे जरूर, यानी इंसिडेंट रे एक पॉइंट पर, वहीं उसी जगह पर रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल, तीनों एक जगह पर कोइंसाइड करेंगे, ये रूल है, ठीक है, रिफ्रैक्शन का रूल। क्योंकि आगे एक और चीज आने वाली है क्लास 12 में, और 12 में डिस्कस करेंगे, अभी जाने दो। तो सेम प्लेन का मतलब आप सिर्फ इतना ही समझ लें, इतना ध्यान में रखेंगे, क्या है सेम प्लेन का मतलब, कि इंसिडेंट रे रिफ्रैक्टेड रे और नॉर्मल, ये तीनों एक ही प्लेन में लाई करते हैं, ठीक है। अब हम लोग दूसरा लॉ लिखेंगे जो कि स्नेल्स लॉ के नाम से मशहूर है, स्नेल्स लॉ। क्या है भाई स्नेल्स लॉ, ये कहते हैं द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस, द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस टू द रेशियो ऑफ साइन ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इज अ कॉन्स्टेंट, ये एक कॉन्स्टेंट है। क्या है स्नेल्स लॉ, कि साइन आई अपॉन साइन आर इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट। अब इस कॉन्स्टेंट की पूरी कहानी हम लोग समझेंगे, ये कॉन्स्टेंट क्या है, ठीक है, इस कहानी को समझना है हमें पूरी तरीके से। वी विल अंडरस्टैंड व्हाट इज दिस कॉन्स्टेंट, दिस कॉन्स्टेंट इज कॉल्ड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, दिस कॉन्स्टेंट इज कॉल्ड रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, इसे हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। अब अपना अपना तरीका है पढ़ाने का, अब देखो इसे हम कैसे डिफाइन करते हैं। ये विलबोर्ड स्नेल ने सबसे पहले डिफाइन किया था, इस कांस्टेंट को डिफाइन करने का जो मेरा अपना अंदाज है वो आप देखें, कांस्टेंट यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स RI, इसके दो पार्ट कर लिए जाए, एक लिख लिया जाए एब्सोल्यूट और एक रिलेटिव, ठीक है। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन क्या होगी, द रेशियो ऑफ वेलोसिटी ऑफ लाइट
in vacuum 2, velocity of light in medium. एक यहां फिगर बना लो और बेटर समझ में आ जाएगा. ठीक है, तो एब्सोल्यूट के केस में एक चीज तो क्लियर रहेगी कि आपका पहला मीडियम हवा हो सकता है और हवा से हल्का कोई मीडियम हम नहीं जानते, क्योंकि वैक्यूम में हम रहते नहीं. और एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वैक्यूम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में थोड़ा सा ही अंतर है, इट इज अ लिटिल बिट डिफरेंस. सो जनरली व्हेन वी स्पीक अबाउट द वैक्यूम इट मींस इट इज एयर. ओके, तो कहने का मतलब ये है कि सबसे जो रेयरेस्ट मीडियम हमारे पास है वो हवा है. अब हवा से किसी भी मीडियम में लाइट जाएगी तो वो नॉर्मल से दूर ही हटेगी. तो इस मीडियम में हमने लाइट की वेलोसिटी सी मानी है और इस मीडियम में हमने लाइट की वेलोसिटी वी मानी है. तो इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, ये जो हमारी डेफिनेशन ऊपर लिखी हुई है, इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जिसका सिंबल यूजुअली म्यू, ये ग्रीक लेटर है, या एम्स लिखा जाता है, इसका फार्मूला होगा सी अपॉन वी, वेलोसिटी ऑफ लाइट इन वैक्यूम टू द वेलोसिटी ऑफ लाइट इन मीडियम. ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डेफिनेशन हो गई. अब रिलेटिव के केस में क्या है? अब रिलेटिव के केस में रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अच्छा यहां पर एक बात और मेंशन कर लेते हैं कि व्हेन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ए मीडियम, व्हेन RI ऑफ अ मीडियम टेकन or measure with respect to vacuum या air. ये इसकी खासियत. अब ये देखो एकदम क्लियर कट बात हो गई कि जब भी हम किसी मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एयर के रिस्पेक्ट में या वैक्यूम के रिस्पेक्ट में मेजर करेंगे तो वो क्या होगा? वो आपका एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा. अब आ जाते हैं रिलेटिव पे. अब किस पे आ जाते हैं? अब रिलेटिव पे आ जाते हैं. तो बच्चों रिलेटिव के केस में क्या लिखा जाएगा, इसकी डेफिनेशन आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैं यहां पर एक डॉटेड लाइन बना दे रहा हूं ताकि आपको एकदम क्लियर कट पता रहे कि आप क्या कर रहे हो. रिलेटिव के लिए हम लिखेंगे द रेशियो ऑफ वेलोसिटी ऑफ लाइट, द रेशियो ऑफ वेलोसिटी ऑफ लाइट इन द मीडियम ऑफ इंसिडेंस. ये प्योरली मेरी बनाई हुई है भाई, इस पे कोई मुकदमा नहीं है, आपको याद रखना है बस.